Hyundai एक्सेंट वेरिएबल वाल्व सोलेनोइड स्विच टेस्ट कैसे करते हैं इसको बताऊंगा आपको चेक अभी। तो इस लोकेशन पे लगा होता है ये इनलेट कैम का सोलेनोइड स्विच, इसका फॉल्ट आ रहा है हमारा। उसको किस तरह से चेक करना है दिखाऊंगा आपको मैं। तो दोनों पे एक तार लगाना है, टक से साउंड करेगा और यहाँ से चलता दिखेगा आपको। ये लगाओ, दोनों तरफ एक लगाओ, देख सकते हैं टक टक टक। ये आराम से आराम से आराम से ये देख सकते हैं चल रहा है ऊपर नीचे, यानी कि हमारा ये ओके की कंडीशन में। हमारे इंजन का टाइमिंग वगैरह आउट है। सेंसर आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। तो सेंसर हमारा एकदम ओके की कंडीशन में, देख सकते हैं आप दोनों जगह से चल रहा है बराबर। ये चलो आराम से चलाओ, ये देख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।